क्या आपने कभी सोचा है भारत का राष्ट्रीय पक्षी मोर को ही क्यों बनाया गया? कबूतर, सारस और ब्राह्मणी जैसी पक्षियों को क्यों नहीं? तो आपको बता दें 1960 में नेशनल बर्ड सिलेक्शन के लिए मीटिंग हुई थी। उस मीटिंग के गाइडलाइन के अनुसार देश में हर जगह पाए जाने वाले पक्षी को ही नेशनल बर्ड चुनना था, परंतु उसके साथ ही उस पक्षी को सभी राज्यों के लोग जानते हो और वो भारतीय संस्कृति का हिस्सा हो। इन सभी बातों को ध्यान में रखते हुए 26 जनवरी 1963 को मोर को राष्ट्रीय पक्षी घोषित कर दिया गया, क्योंकि मोर को भारतीय संस्कृति में सर्वश्रेष्ठ स्थान दिया गया है और यह सुंदरता का प्रतीक भी है।